गाइस इस वीडियो में हम सीखेंगे कि यही कि इसका पोर्ट अब तो हमने नोजल क्लियर कर लिया, जो इसका जो पिंस वगैरह लगेंगे, होल्स वगैरह क्लियर कर लिया, और पीसीबी से हम दोनों पीसीबी से निकाल के अब इस पर हम बीजीए पोर्ट रिप्लेसमेंट करेंगे। तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके कनेक्ट हो जाइए। क्यों रिप्लेसमेंट कर रहे हैं? क्योंकि ब्लैक स्क्रीन आ रहा है, ठीक है। तो अभी इसको हम निकालेंगे, तो इस पर हीट करेंगे जैसे हमने प्रीवियस वाला निकाला था, आप जान देख सकते हैं। ओके, तो सेम एज टी हमने जैसे उसको निकाला था, अब कंपोनेंट का ध्यान रखते हुए हम इसको हीट करके निकाल लेंगे। अगर आपको जल्दी इजीली निकालना है इसको, तो इसका एक ही उपाय है, इसको रीशोल्डरिंग कर दीजिए, जल्दी निकल जाएगा। नहीं तो ऐसे थोड़ा सा ये भी निकल जाएगा, लेकिन थोड़ा सा टाइम ले लेता है। ये है कहानी। तो इसको हम रीशोल्डरिंग कर लेते हैं, फिर इसको निकालते हैं। इसको निकालने का एक और तरीका है, ये सब नहीं करना है तो आपको एक टब आता है, एक सोल्डरिंग टब, उसमें अंदर पूरा शोल्डर वायर मेल्ट रहता है, और इसमें बस आप टच करिए और निकालिए और लगा दीजिए। लेकिन उसमें कुछ कंपोनेंट आपके रह जाएंगे, बिखर जाएंगे, उसी में रह जाएंगे तो मेल्ट होके। तो ये एडवांटेज डिसएडवांटेज हर चीज़ का होता है। ओके, डन। आयरन सही करना पड़ेगा। चेक करते हैं, लाओ ज़रा कनेक्टर।
ऑन करो सर। चल गो आ गो, ये डिस्प्ले आ गया। चल यार भाई बहुत ख़राब है, परचेज कर रहा हूँ। एक दो बार स्टार्ट होगा, बैटरी निकाल रखा है ना। अभी भी सेम इशू। इट मीन्स जो हमारा कंपोनेंट है वो लीक हो सकता है। छोटे छोटे जो रेजिस्टेंस है इसको ट्राई मारना पड़ेगा। देखते हैं क्या फॉल्ट मिलता है।